ऐसा कार्डबोर्ड लेना है, देख सकते हो कार्डबोर्ड है। और ऐसा 2 मोटर लेना है, इसको यहाँ पर रखेंगे, एक को यहाँ पर रखेंगे। और ऐसा 2 पंखा लेना है। और ऐसा बैटरी होल्डर लेना है। और ऐसा बैटरी लेना है। और ऐसा बटन लेना है, देख सकते हो। और ये बनकर रेडी हो गया है, आप देख सकते हो। यहाँ साइड से देख सकते हो, बटन को ऑन करते देख सकते हो कितना फास्ट चल रहा है, बहुत तेज़ चल रहा है ये पंखा। ये देख सकते हो, वेरी सिंपल फैन। वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब करो, देख सकते हो।